हेलो टू ऑल माय सिस्टर्स। तो मैं आज लेकर आई हूँ आप सब लोगों के लिए एक रामबाण। जो सारी लेडीज हैं अपने हस्बैंड से इतनी ज्यादा परेशान आ चुकी हैं जो कह भी नहीं सकती हैं क्योंकि वो करते ही नहीं है। तो इसलिए मैं लेकर आई हूँ आज ये है इस स्टॉपहुड स्नोरिंग स्टॉप फॉर ऑल हस्बैंड मैंस जस्ट बिकॉज ऑफ यार ये लोग इतना रात में खर्राटे ले लेके जो दुखी करते हैं ना, जस्ट लाइक दिस यू कैन सी। पार्सल किया है अमेजोन वालों ने, सो थैंक यू अमेजोन।